दोस्तों आप जो घर पे अच्छे अच्छे डिजाइनिंग वाले प्याले में खाते हैं, क्या आपको पता है वो डिजाइनिंग कैसे किया जाता है? तो चले वीडियो में देखते हैं। प्याले को पहले अच्छे तरह से हीट करके गर्म कर लिया जाता है और उसमें अच्छे अच्छे केमिकल पहले डाल देता है। उसके बाद एक खास तरह का केमिकल डाला जाता है जिससे प्याला ठंडा भी ना हो और आग बुझ जाए। और खास तरह का केमिकल डालने के बाद एक व्हाइट कलर का और फिर से एक केमिकल डालता है और फाइनली आता है डिजाइन। और जैसा डिजाइनिंग बनाना होता है उस तरह का फूल उसमें डाल देता है। उसके बाद देखिए चमचमाता हुआ प्याला तैयार हो गया है। लोगों का मेहनत के लिए 1 लाख तो बनता है।